अभी तक नाव पानी में चलती थी, लेकिन अब हवा में भी उड़ने वाली नाव जल्द ही आ रही है। इटली की कंपनी एक खास याट बनाने जा रही है। यह लग्जरी याट समुद्र में तैरने के साथ हवा में भी उड़ सकती है। इस एयर याट की लंबाई करीब 490 फीट होगी। सूखे कार्बन फाइबर के ढांचे से इस याट का निर्माण किया जा रहा है और यह याट 112 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकती है। इस याट के बारे में पूरी जानकारी चाहते हो तो सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को, क्योंकि इस याट के बारे में पूरी जानकारी वाली वीडियो आपको सबसे पहले इसी चैनल पर मिलेगी।